रहे क्योंकि उनका काम था, तो इसलिए। और अभी हम लोग पहुँच गए गाइस जोगेश्वरी स्टेशन। तो गाइस चलिए मैं अभी टिकट निकाल चुके हैं और हम लोग जाएंगे अभी गाइस दादर से गाइस, क्योंकि हम लोग की ट्रेन है। तो गाइस चलो चलते हैं, आपसे मिलते हैं दादर स्टेशन में। नहीं तो गाइस ट्रेन में करते कम नहीं चुके दादर, और इधर बोगी के पास गाइस खड़े हम लोग का सीट नंबर है गाइस 55 से लेके 58 D5 में गाइस। और इधर हम लोग खड़े
गाइस इधर देखो, कल गाइस देखूंगा मैं आप सबको खेती दिखाऊंगा।